नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि आपके पास Realme P4 5G फ़ोन है तो उस फ़ोन में आप रिंगटोन चेंज करना चाहते हो तो किस तरह से अपने फ़ोन में मनपसंद की रिंगटोन कैसे लगा पाओगे। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन कर लेना है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा रिंगटोन का, तो इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको क्लासेस पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको बहुत सारी रिंगटोन दिख जाएंगी। तो जो रिंगटोन आपको पसंद है उस पर इस तरीके से क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर जो है मनपसंद की रिंगटोन चेंज हो जाएगी। दोस्तों, इस तरीके से अपने फ़ोन में मनपसंद की रिंगटोन लगा पाओगे।